हेलो फ्रेंड्स, हाय। और फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को आप लोग एकदम थोड़ा सा भी स्किप मत करना और इस वीडियो को फुल देख कर जाना। वीडियो तो ज़्यादा लंबा है नहीं है, तो क्या होगा, आप लोगों को इसको देख के अच्छे से समझ में आएगा। ओके, इंपॉर्टेंट बात क्या है इस वीडियो में जो बताने वाला हूँ, ये मोबाइल का, हम लोग जो मोबाइल यूज़ करते हैं, इस मोबाइल में कभी कभी साउंड कम हो जाते हैं, या तो उसको बात करने में सुनना ही नहीं देते हैं, मतलब प्रॉब्लम चलते हैं। लेकिन इसको हम लोग क्या करते हैं, प्रॉब्लम होते हैं तो रिपेयर करने के लिए जाते हैं। लेकिन आप लोगों को रिपेयर करने के लिए जाने से पहले इस सेटिंग्स को जाके एक बार ज़रूर चेक करना है। तो क्या होगा, शायद आप लोग रिपेयर करने से आप लोगों का पैसा बच सकते हैं। जैसे कि ये सेटिंग्स का प्रॉब्लम हो गया है, तो आप लोग रिपेयर करने के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग यहाँ से देख देख के आप लोग मोबाइल में सेटिंग्स को सही कर सकते हो, ठीक कर सकते हो। ओके, तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा, वीडियो को लंबा हो जाएगा इसी तरह। तो ये जो साउंड का बात की है ना, कॉल करने में कभी आप लोगों को साउंड सुनाई नहीं देते, नहीं तो कॉल आते हैं तो रिंगटोन नहीं बजते हैं। वो आप लोग सोचते हो मोबाइल का प्रॉब्लम हो गया है, मोबाइल का जो साउंड बॉक्स है वो ख़राब हो चुके हैं। इसी तरह आप लोग लगा होगा तो आप लोग रिपेयर करने के लिए चले जाते होंगे। तो आप लोगों को इस वीडियो को देखना और सीख के भी रखना, शायद नेक्स्ट टाइम आगे भी ज़रूरत पड़ेगा। ओके, तो अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब को ज़रूर कर दो, इसी तरह जो वीडियो पोस्ट होगा आप लोगों को मिलते रहेगा। ओके, अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों को इसको चेक करना, सेटिंग्स को पहले सेटिंग्स को क्लिक करना मोबाइल का सेटिंग्स में। ये हर मोबाइल में होगा, क्योंकि ये हर मोबाइल का, हर कंपनी का मोबाइल में ये सेटिंग्स अवेलेबल होते हैं, क्योंकि ये मतलब हर मोबाइल के लिए ज़रूरी इंपॉर्टेंट है। इसलिए तो आपको क्या करना है, सेटिंग्स में क्लिक होने के बाद में आप लोगों को नीचे जाना है। यहाँ से आप लोगों को चेक करना है साउंड वाइब्रेशन। तो शायद पहले भी वाइब्रेशन मिल सकते हैं, बाद में साउंड मिल सकते हैं, तो अलग अलग होगा लेकिन काम एक ही होगा। तो अभी मैं साउंड वाइब्रेशन में क्लिक कर दिया है। उसका ऊपर क्लिक होने का बाद में यहाँ से देखो, मैंने पहले नीचे जाता हूँ, नीचे जाके यहाँ से मैंने एक सेटिंग्स को दिखा रहा हूँ, ये जो देखो साइलेंट मोड, वाइब्रेशन इन साइलेंट मोड। तो आपको क्या करना है, इसको ऑन कर देना है। या मैंने मेरा ऑफ करके रखा हुआ था, इसलिए क्या डिस्प्ले का मतलब टचिंग भी बहुत स्लो चल रहा था और ये जो साउंड है ना एकदम कम आ रहा था। तो मैंने इसको समझाने के लिए इस वीडियो को मकसद से वही दिखाने वाला था। ये सेटिंग्स मैंने ऑन कर दिया, अभी साउंड का प्रॉब्लम नहीं होगा, टचिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम भी था, वो भी ठीक हो जाएगा। अभी नेक्स्ट हम जाते हैं ऊपर में, सबसे ऊपर में देखो, यहाँ से देखिए, यहाँ से आप लोगों को साउंड वाला ऑप्शन दिखता है। ये रिंगटोन में जो है ना एकदम कम है, तो आपको क्या करना है, इस तरह कम रहेगा तो उसको इसी तरह बढ़ा के देना। अभी देखा, इसका साउंड बढ़ चुके हैं, पहले इतना ही था, साउंड सुनाई दे रहा है नहीं, अभी ज़्यादा करने से उसका साउंड आ चुके हैं। ये होते हैं रिंगटोन का। ओके, अभी ऊपर में भी इसी तरह आप लोगों को कम दिख रहा है तो उसको फुल करके रख देना है। रिंगटोन का भी फुल करके रख देना है। क्या होगा, नीचे अभी इसको इतना ज़रूरत नहीं है। अलार्म, इसको आप लोगों को शायद ज़रूरत पड़ सकती है, अलार्म लगाने से साउंड ज़्यादा नहीं है तो आप लोग इसको कर देना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट वाला तो है नहीं। अलार्म कभी कभी हम लोग यूज़ करते हैं, लेकिन ये भी एक समझ लो इंपॉर्टेंट है। कभी कभी हम लोगों को अलार्म लगाने से क्या होते हैं, सोना ही नहीं देते हैं। हम लोग जिस वजह से लगाते हैं वो हम लोगों को मिस हो जाते हैं ना। तो आपको क्या करना है, इसी तरह बढ़ा के रख देना है, बढ़ा के रखने से तो प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो इसी को आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों को पहले सेटिंग्स को जाके चेक करना है, बाद में ठीक नहीं होगा तो रिपेयर करने के लिए जा सकते हो। ओके, इसी तरह वीडियो मिलते रहेगा। सब्सक्राइब को नहीं किए है तो सब्सक्राइब को जरूर करके जाओ। ओके, अभी के लिए बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।